नमस्कार दोस्तों, मैं आपका चिरपरिचित दोस्त एक बार फिर से हाजिर हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल इंडियन फिटनेस कॉर्नर पर कुछ बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारियाँ लेकर। दोस्तों, खर्राटे लेना एक बहुत ही आम समस्या है। इसकी वजह से पूरी दुनिया में बहुत से लोग प्रभावित हैं। यह कष्टकारी ध्वनि आपकी नींद को तो बाधित करती ही है, साथ ही आपके साथी को भी परेशान करके रख देती है। खर्राटे तब शुरू होते हैं जब गले का ढांचा कंपन करने लगता है, जिस वजह से गले से तेज़ ध्वनि निकलना शुरू हो जाती है। दोस्तों, खर्राटों के इलाज के लिए कई उत्पाद उपलब्ध हैं, लेकिन उनमें से ज़्यादातर प्रभावी साबित नहीं हुए हैं। लेकिन दोस्तों, आप कुछ आसान से घरेलू उपायों से अपने खर्राटों को नियंत्रित कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज हम आपको 4 ऐसे घरेलू उपाय बताएंगे जिनकी मदद से आप अपने खर्राटों को बिल्कुल जड़ से नष्ट कर देंगे और आपको कभी दोबारा खर्राटे नहीं आएंगे। और इसके बाद आप सुकून की नींद सो पाएंगे और आपके साथी भी सुकून की नींद सो पाएंगे। दोस्तों, उपाय बताने से पहले मैं आपसे एक छोटी सी विनती करना चाहूँगा। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल इंडियन फिटनेस कॉर्नर को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी दबा लीजिए, ताकि आप आने वाली कोई भी नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिस ना कर पाएँ। दोस्तों, पहला उपाय है शहद की सहायता से खर्राटे दूर करना। दोस्तों, इसके सूजन रोधी गुण गले की सूजन को कम करते हैं। इसके अलावा शहद गले की परत को चिकना बनाता है, जिससे सांस लेने में किसी भी प्रकार की समस्या और कंपन नहीं होता है। इससे खर्राटों से छुटकारा मिलता है। दोस्तों, आपको शहद को किस तरीके से यूज़ करना है वो जान लेते हैं। सबसे पहले 1 गिलास गर्म पानी में 1 चम्मच शहद मिलाएं और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लें। अब इस मिश्रण को आप सोने से पहले पी लें। दोस्तों, यह उपाय आप रोज़ रात को सोने से पहले करें, जब तक कि आपके खर्राटे बंद नहीं हो जाते हैं। दोस्तों, अगला उपाय है हल्दी की मदद से खर्राटों को दूर करें। जी हाँ दोस्तों, हल्दी में एक शक्तिशाली एंटीसेप्टिक और एंटीबायोटिक गुण होते हैं। हल्दी सूजन को दूर करती है, साथ ही खर्राटों को भी कम करती है। दोस्तों, इस उपाय के इस्तेमाल से आप सुकून की नींद सो पाएंगे और आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ेगी। तो दोस्तों, अब जान लेते हैं हमें किस तरीके से हल्दी का इस्तेमाल करना है खर्राटों को दूर करने के लिए। सबसे पहले 1 गिलास गर्म दूध लें और इसके अंदर 2 चम्मच हल्दी पाउडर मिला लें। दोस्तों, इसे आप सोने से आधा घंटा पहले पी लीजिए। दोस्तों, इस उपाय का इस्तेमाल आपको लगातार 1 महीने तक करना है। कुछ ही दिनों में आपको फ़र्क महसूस होना शुरू हो जाएगा और 1 महीने में आपके खर्राटे मिट जाएंगे। दोस्तों, हमारा तीसरा उपाय है जैतून के तेल से खर्राटों से छुटकारा। जी हाँ दोस्तों, जैतून के तेल में सूजन रोधी गुण पाए जाते हैं। जैतून का तेल सूजन को दूर कर देता है, जिससे हवा को आने और जाने में किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं होती है। यह दर्द को भी कम करता है। इस उपाय का इस्तेमाल रोज़ाना करें, इससे गले में कंपन और खर्राटे को रोकने में मदद मिलेगी। जी हाँ दोस्तों, आप जान लेते हैं दोस्तों कि इसे किस तरीके से आपको यूज़ करना है। दोस्तों, 1 या आधा चम्मच जैतून का तेल लें और इसे 1 चम्मच शहद में मिलाएं। दोस्तों, अब इस मिश्रण को आप रोज़ाना रात को सोने से पहले पिएं। दोस्तों, इसकी मदद से आप कुछ ही दिनों में अपने खर्राटों से छुटकारा पा लेंगे। दोस्तों, हमारा चौथा और आखिरी उपाय है पुदीने के तेल से। जी हाँ दोस्तों, मिंट ऑयल से खर्राटों से छुटकारा। पुदीने में मौजूद सूजन रोधी गुण झिल्ली की सूजन को कम करने में मदद करते हैं। इसकी मदद से आपको सोते समय सांस लेने में किसी भी तरह की परेशानी नहीं होती है। पुदीने का उपाय एलर्जी, ठंड या शुष्क हवा के कारण होने वाले अस्थायी खर्राटों के लिए भी अच्छी तरह काम करता है। तो दोस्तों, आप जान लेते हैं आपको पुदीने के तेल का किस तरीके से इस्तेमाल करना है अपने खर्राटों को दूर करने के लिए। दोस्तों, सबसे पहले 1 गिलास पानी में 1 या 2 बूंद पुदीने की तेल की डालें। अब इस मिश्रण से रात को सोने से पहले गरारे करें। ध्यान रहे, इस मिश्रण को निगलना नहीं है। इस प्रक्रिया को रोज़ाना तब तक करते रहें जब तक कि आपको एक अच्छा परिणाम नहीं मिल जाता है। इसके अलावा दोस्तों, आप सोने से पहले अपने नाक के निचले हिस्से में थोड़ा सा पुदीने का तेल भी लगा सकते हैं। इससे भी आपको काफ़ी आराम मिलेगा। दोस्तों, आपके मन में यदि वीडियो से रिलेटेड कोई सवाल या फिर सुझाव है तो आप कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।